दाखिल हैं, क्या अज़वाज मुताहरात अहले बैत में दाखिल हैं। मोहम्मद शहजाद मुल्तान से। देखो, इंसान के अहले बैत में सबसे पहले उसकी बीवी दाखिल होती है। यानी अहले बैत, बैत कहते हैं घर को, अहल मैंने वाले, घर वाले, घर वालों में तो सबसे पहले बीवी है। जिस आदमी बीवी के साथ जिस शहर में रहता है ना, वो उसका घर कहलाता है। माँ बाप और औलाद के साथ आप जिस शहर में रहेंगे वो आपका घर नहीं कहलाएगा। आपका घर शरीयत में वो है जहां बीवी के साथ रहते हैं। इसकी मिसाल ऐसे है, आप कराची में थे, आपने अपनी बीवी के साथ लाहौर में रहना शुरू कर दिया, तो अब आप जब कराची आएंगे तो सफर वाली नमाज पढ़ेंगे, लाहौर जाएंगे तो पूरी नमाज पढ़ेंगे, इसलिए कि आपकी बीवी लाहौर में रहती है। तो इस्लाम में बीवी को इतनी वैल्यू दी गई है कि बीवी जहां आपके साथ रहेगी वो आपका असल घर कहलाएगा। उसमें आप 1 मिनट के लिए भी आएंगे तो पूरी नमाज पढ़ेंगे, आप मुसाफिर नहीं कहलाएंगे। तो और कुरान में भी अज़वाज मुताहरात को अहले बैत कहा है। इनका रूहानी जो हमारे बाप हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमारी रूहानी माएँ अज़वाज मुताहरात, तो जो रूहानी माएँ हैं वही रूहानी बाप की घरवाली है। तो ये एक अजीब